दर्द नहीं होगा ना? नहीं नहीं, रिलैक्स। रिलैक्स, डीप ब्रीथ, छोड़िए। प्लीज आइए सब लोग यहाँ पे। थोड़ा बोलिए कुछ। बहुत अच्छे है ये। थैंक यू सो मच। मुझे यकीन ही नहीं था कि आपके साथ मुलाकात होगा मेरा। थैंक यू। thank you। जो भी जिसका भी दर्द है आइए, मतलब एकदम फ्री हो जाएगा सब। थैंक यू सो मच।